देखो, दुनिया में मौजूद 3 ऐसे खतरनाक मंदिर जहां जाना हर किसी के बस की बात नहीं, और आखिर वाला सीधे पाताल में है। नंबर 1, महाराष्ट्र के नासिक में स्थित इस मंदिर में जाने के लिए 117 खड़ी सीढ़ी को चढ़ना होता है। इसे देखकर अच्छों की हालत गंभीर हो जाती है। सीढ़ियां चढ़ने के बाद आपको शिवलिंग, हनुमान जी और कुंड के दर्शन होते हैं। नंबर 2, मध्य प्रदेश में स्थित गंगनाथ मंदिर को भूतों ने एक ही रात में बनाया था। इस मंदिर को सिर्फ पत्थर के ऊपर पत्थर रखकर बनाया गया है और ये अधूरा है। अगर कोई भी इस मंदिर का एक भी पत्थर उठाता है तो पूरा मंदिर हिलने लगता है। नंबर 3, छिंदवाड़ा में स्थित श्री राधा देवी मंदिर जमीन में बहुत नीचे गुफा में बना हुआ है। बहुत मुश्किलों के बाद भी कोई इस मंदिर में जा सकता है। आज कोई घमंडी ही होगा जो कमेंट में जय श्री राम नहीं लिखेगा, और इस सनातनी हिंदू चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।